बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली। हमेशा खुश रहें और खुशियां बांटते रहें। मैं हूं महमूद हसन और आप देख रहे हैं फूड इन। आजकल खुश्क सर्दी की वजह से नज़ला ज़ुकाम की बहुत ज़्यादा वबा फैली हुई है, तो इसमें घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मैं आज आपको इसी सिलसिले में एक बहुत ही बेहतरीन कावा बताने वाला हूँ। अगर नज़ला ज़ुकाम की हल्की सी भी शिकायत हो तो ये फ़ौरी बनाकर पी लें, फ़ौरी आराम आ जाएगा। तो इसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। 2 अदद हमने मगा ली हैं। एक मलट्ठी का ये बड़ा सा टुकड़ा लिया है। ये मगा और मलट्ठी पंसारी से आसानी से मिल जाती हैं। दालचीनी ली है 1 टुकड़ी। 2 अदद सब्ज़ इलायची ली है। खुश्क पुदीना लिया है तकरीबन चौथाई टीस्पून, 1/4 टीस्पून। सौंफ ली है 1/4 टीस्पून, टीस्पून का चौथाई हिस्सा। 2 इस तरह अदरक के टुकड़े लिए हैं। अजवाइन ली है 2 चुटकी। 1 अदद लीमू लिया है। और गुड़ या चीनी आप कुछ भी ले सकते हैं हस्बे ज़ायक़ा। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच जाए। और वीडियो को लाजमी लाइक कर दिया करें। तो मेरे साथ रहिएगा, मैं बताता हूं किस तरह बनाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, हमने पैन को मीडियम फ्लेम पे रख दिया और ये इसमें हमने 8 कप पानी के डाल दिए हैं। तो इसको जब ये 5 कप रह जाएंगे तो फिर ये आपका कावा तैयार हो जाएगा। तो अभी ये थोड़ा सा पानी देखें, ये गर्म हो गया, इसके बबल्स ऊपर आ रहे हैं। तो इसके अंदर हमने स्पाइस जो मैंने आपको बताए हैं वो डाल देने हैं। सौंफ, खुश्क पुदीना, इलायची, दालचीनी, मलट्ठी, मगा और अजवाइन ये हमने डाल दिए। और अदरक के जो 2 टुकड़े थे वो भी डाल दिए। तो गुड़ भी इसके अंदर हमने डाल दिया। सिर्फ हमने लेमन नहीं डाला। अभी इसको डाँप देंगे। तो जब ये 8 से 5 कप रह जाएंगे उस वक़्त हमने इसको उठाना है। तो इसको उबाले आते रहने देना आपने 15-20 मिनट तक इसको उबालना इसी तरह डाँप के। उसके बाद मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। व्यूअर्स, हमने इसको 20 मिनट तक पका लिया है। तो अभी हम इसको उठा के देखते हैं ढकना। ये देखें, ये पक के तकरीबन 5 कप रह गया। 8 कप पानी डाला था तो ये 5 कप रह गया। अभी इसके अंदर हमने यहाँ पे लेमन डालना है। इसको फ्लेम को पहले बंद करेंगे। ये फ्लेम बंद हो गया। अभी इसके अंदर हमने लेमन डाल दिया। तो अभी इसको मैं कप में डाल के आपको दिखाता हूँ। व्यूअर्स, हमारा स्पेशल कावा तैयार हो चुका है। ये बड़ी ही बेहतरीन चीज़ है। इवन अगर छाती में बलगम भी जमी हो तो कुछ दिन ये पिएँ तो वो भी निकल जाएगी। और खांसी, नज़ला ज़ुकाम, फ्लू, हर तरह की इस तरह की चीज़ों के लिए ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। 2-3 दिन बना के पिएँ, आपको ख़ुद ही महसूस हो जाएगा। तो बिस्मिल्लाह पढ़ के पिया करें और अल्लाह ताला से दुआ किया करें, वो शफ़ा दे देता है। तो इसके साथ ही आपसे इजाज़त चाहूँगा। मिलता हूँ किसी और वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।